अस्सलाम वालेकुम। अलरजा केज फैक्ट्री लाहौर लें जी आपके लिए लेके आए हैं। 4 फुट इसका फ्रंट है, 2 फुट इसकी हाइट है, 2.5 फुट गहराई है एक खाने की। ठीक है, ये ऊपर वाला खाना जो है इसकी 4 फुट लंबाई, 2 फुट इसकी हाइट है, 2.5 फुट गहराई है। 4, 2, 2.5 की पोजीशन में तैयार किया है। ये गेट दिया गया है। ये बेसिकली राह के लिए तैयार करवाया भाई ने। ये नीचे 3 रिवॉल्विंग पोर्ट्स हैं, ये गेट है और ये इसमें पार्टीशन है। पार्टीशन निकालेंगे तो ये पूरा खाना बन जाएगा 4, 2, 2.5 का। इसी तरह से ये नीचे है, दरमियान में पार्टीशन है। ये एक खाना, ये एक खाना, 2, 2, 2.5 का ये एक खाना बन जाता है। ठीक है, कटिंग में है, नीचे व्हील लगे हुए हैं। दोनों पोर्शन आपके पास जो बनेंगे ना, ये कटिंग में है। आप इसको सेपरेट करना चाहें ये सेपरेट भी हो जाएगा। 10 नंबर वायर में तैयार किया हुआ है, 10 नंबर वायर में तैयार किया गया है। किसी भी किस्म का केज बनवाना हो ऑर्डर पे बनवा सकते हैं। फिलहाल ये अवेलेबल है हमारे पास। अगर आपने लेना है तो रब्ता करें, नंबर बायो में दिया गया है। बहुत शुक्रिया।